दोस्तों नमस्कार। दोस्तों सर्दी खांसी जुकाम ये सबको होता है। इसके लिए बाज़ार में जो एलोपैथी दवाई मिलता है उसका साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा है। कोई नहीं चाहता है कि दवाई लेने से उसका साइड इफ़ेक्ट हो। आज मैं ऐसा दवाई घर में बनाने के लिए बोलूँगा जो बहुत आसान है और असर भी, जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। तो चलिए दोस्तों, आपका रसोई में अदरक सबका घर में मिलता है। अदरक का छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए। काला मिर्ची का 4 या 5 दाने ले लीजिए। एक टुकड़ा पीपल, एक टुकड़ा लौंग और कुछ तुलसी का पत्ता। बहुत बढ़िया रिजल्ट लेने के लिए ये माई तुलसी का ड्रॉप यूज़ कर सकते हैं। तो ये अदरक, पीपल, लौंग, काला मिर्ची एक साथ पीसकर चटनी बनाइए। अच्छा से जब चटनी हो जाए तो उसमें 1 चम्मच शहद मिलाइए और माई तुलसी का 2 ड्रॉप। अब दुनिया का सबसे अच्छा दवाई आपने तैयार कर लिया। सुबह, दोपहर और शाम 3 बार खाली पेट वो चाटनी चाट कर खाइए। कितना पुराना खांसी हो 2 दिन में निकल जाएगा। चेस्ट में दर्द, पीठ का दर्द, सर दर्द 2 दिन में ख़त्म। माँ का दूध पीने वाला बच्चा हो तो उसके लिए उसी दवाई चेस्ट में मालिश कीजिए। बच्चों का सर्दी खांसी चला जाएगा। इस दवाई से अच्छा रिजल्ट लेने के लिए बनाकर रखिए मत, जब चाहिए बनाकर खाइए। सिर्फ 3 दिन ये दवाई लीजिए, ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगा।